चलो देखते हैं दोस्तों, कौन से देश का लाइटर इस अंडे में छेद कर पाता है। सबसे पहले बारी आती है पाकिस्तान के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, पाकिस्तान का लाइटर तो अंडे का बाल भी बांका नहीं कर पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है चाइना के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, चाइना का लाइटर तो सिर्फ अंडे को एक काला दाग ही दे पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है अपने प्यारे इंडिया के लाइटर की। लेकिन वह देखने से पहले दोस्तों, आप लड़कियों को तो खूब भर भर के लाइक करते हो। चलो आज देखते हैं अपने प्यारे इंडिया आर्मी के लिए कौन कौन इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट में आई लव माई इंडिया लिखते हैं। आखिर में इंडिया का लाइटर तो इस अंडे में एक छेद कर देता है।